यदि आप कोरोना के समय में किसी के साथ बैठे हैं, अगर ऐसे में आप छींक देते हैं तो सामने वाला अलर्ट हो जाता है और मास्क पहनने लगता है। तब आपको काफ़ी बुरा फील होता है और आप दूसरी बार जब छींक आती है तो उसे रोकने की कोशिश करने लगते हैं। लेकिन हम आपको बता दें कि छींक रोकना बहुत ही खतरनाक है। ऐसा इसलिए कि जब हम छींक रोकते हैं तो हमारी 1 सेकंड के लिए हार्ट बीट बंद हो जाती है और उस समय 1 सेकंड के लिए इंसान की डेथ हो जाती है। और छींक रोकने से आपके कान की ईयर ड्रम्स भी फट सकते हैं, जिससे सुनने की क्षमता चली जाती है और इंसान बहरा हो सकता है। इसके अलावा गर्दन में भी मोच आ जाती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।